नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप लोगों के फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रहा है तो हम इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे। जैसे कि दोस्तों अभी आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि आवाज़ कब नहीं आ रहा है वो आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हो या फिर कोई म्यूज़िक प्ले कर रहे हो, अगर उस समय आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसके लिए हम अलग सेटिंग करेंगे। और अगर किसी का कॉल आता है और आपका रिंगटोन नहीं बज रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसके लिए हम कैसे सही करेंगे, ये सब आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के साइड में देखना होगा जो वॉल्यूम आप करने वाला बटन होता है। सबसे पहला बटन जो होगा ऊपर की तरफ से जब देखोगे तो जो ऊपर वाला बटन है उसको जब आप दबाओगे तो इस तरीके से यहाँ पर आपको वॉल्यूम बढ़ाने का ऑप्शन आएगा। अभी जैसे कि ये जो मेरा वॉल्यूम बढ़ा है ये म्यूज़िक के लिए बढ़ा है, यानी अगर मैं कोई वीडियो वगैरह देखता हूँ, कोई म्यूज़िक सुनता हूँ तो उसके लिए यहाँ पे ये बढ़ा है। ठीक है, उसके बाद नीचे पे क्लिक करोगे, फिर यहाँ से आप नोटिफिकेशन का इस तरीके से बढ़ा पाओगे। यहाँ पे ये म्यूज़िक का हुआ, ये हुआ कॉल का। ठीक है, जब भी कोई रिंगटोन बजता है तो उसके लिए ये यूज होता है। तो दोस्तों अगर यहाँ से आपने बढ़ा रखा है उसके बाद भी अगर आवाज़ नहीं आ रहा तो अब हम क्या करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, जैसे कि कई केस में ऐसा हो सकता है कि सिर्फ यूट्यूब से ही ना आ रहा हो और अदर ऐप्स से भी आ रहा हो। ठीक है, आवाज़ तो अगर इस तरीके का प्रॉब्लम है तो इसको हम कैसे सही करेंगे वो भी यहाँ पे देख लीजिए, फिर आगे हम बात करेंगे। सबसे पहले ऐप्स में आना है, सी ऑल ऐप्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों जिस भी ऐप से आवाज़ नहीं आ रहा है उसको आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है यहाँ पे। ठीक है, जैसे कि अभी हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं यूट्यूब को। ठीक है, फॉर एग्जांपल कि अगर हम यूट्यूब पे कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं तो वहाँ से हमें आवाज़ नहीं आ रहा है, कोई भी सॉन्ग नहीं सुनाई दे रहा है, तो अब हम यहाँ पे यूट्यूब को ओपन करेंगे और उसके बाद यहाँ पर स्टोरेज के अंदर आकर के क्लियर स्टोरेज कर देंगे। ठीक है, उसके बाद अगर यूट्यूब का कोई प्रॉब्लम होगा तो इस तरीके से फिक्स हो जाएगा और इसको प्ले स्टोर से आप अपडेट करके देख लीजिएगा। ठीक है, एक तो ये मैंने स्पेशल ऐप्स का बता दिया, यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने यूट्यूब का दिया, इसके अलावा कोई और ऐप हो सकता है। ठीक है, अब दोस्तों अगर इसके अलावा आपका दूसरा कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको यहाँ पे साउंड और वाइब्रेशन वाला जो सेटिंग है इसके अंदर आपको आना है और यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर मैंने चारों वॉल्यूम को फुल कर रखा है, इस तरीके से बढ़ा करके रखा हुआ है। अगर इसमें से आपका कोई भी कम है तो उसको आप इस तरीके से फुल कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सभी को मैंने फुल कर दिया है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे एक सेटिंग मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का। अगर ये सेटिंग आपका इस तरीके से ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। अगर ये सेटिंग आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर से जब स्क्रॉल करोगे, यहाँ पे डाटा ऑन करने के लिए जब आते हो तो यहीं पर आपको देखना होगा, आपको डू नॉट डिस्टर्ब का मिलेगा। इस तरीके से जब स्लाइड करोगे तो यहाँ पर मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब का एक सेटिंग। ठीक है, तो अगर आपका ये सेटिंग ऑन है तो इससे होगा ये कि जब भी कोई SMS या फिर कोई कॉल करेगा तो आपके स्क्रीन पे तो दिखाई देगा कि कॉल आ रहा है, बट आपको यहाँ पे सुनाई नहीं देगा, कोई आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, तो इसके लिए आप इसको ऑफ़ कर दीजिएगा तो अब आपको आवाज़ आने लगेगी। अब उसके बाद यहाँ पे एक साइलेंट मोड है, अगर ये वाला आपका ऑन रहता है तो इसमें साइलेंट हो जाता है आपका फ़ोन। ठीक है, तो अब आपको इसको ऑफ़ कर देना। अगर ये सेटिंग दोनों में से कोई भी एक ऑन है तो इसको आप ऑफ़ कर दीजिएगा। लेकिन अगर आपके केस में यहाँ पर ये ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, ठीक है, डू नॉट डिस्टर्ब का, तो आपको क्या करना है, तो आपको देखना होगा आपके फ़ोन में 3 डॉट होगा या फिर इस तरीके से पेंसिल बना होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और नीचे में आपको देखना होगा, यहाँ पर आपको जो है फिर वो मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपको समझा देता हूँ, यहाँ पे वाइब्रेशन मोड जो है ये मान लीजिए आपका डू नॉट डिस्टर्ब है, ये यहाँ पर नीचे था, तो आपको इसको ऊपर लेके जाना है तो यहाँ पर ये आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। अब दोस्तों इतना सब कुछ करने के बाद अब आपके फ़ोन से आवाज़ आने लगेगा। अगर आपका फिर भी नहीं आ रहा है तो आपको एक बार अपना फ़ोन जो है स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन करना है और उसके बाद जो है दोस्तों अब आपका जो आवाज़ का प्रॉब्लम था वो सही हो जाएगा। अगर हार्डवेयर में कोई प्रॉब्लम नहीं, मतलब आपका जो स्पीकर है अगर वो सही है फ़ोन का और अगर सेटिंग्स से था तो इस तरीके से ये सही हो जाएगा। ठीक दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी नहीं सही हुआ है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। आपको मेरे इंस्टाग्राम ID का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।